चिन्नू चिन्नू बादल हो रहे, लगता है कि बरसात आएगी। आज बरसात आएगी, बादल हो रहे। हाँ चिन्नू, मम्मी से पूछते हैं। हाँ बेटा, बादल हो रहे, बरसात तो शायद आएगी। बड़ी बरसात आए तो नहाने मत जाना, ठीक है? मैं खाना बनाने जा रही हूँ। ठीक है मम्मा। दीदी बरसात आ गई। चिन्नू बरसात आ गई। मैं तो बच्चा में नहाने जा रही हूँ। नहीं चिन्नू, मम्मी लड़ेंगी। नहीं, मैं तो जा रही हूँ। टिप टिप बरसाने तो मेरा मन क्या होगा जी, मेरा भी मन कर रहा है नहाने का। मैं तो जा रही हूँ। आओ बहना तुम, बरसात में नाचे हम, खेले करे मस्ती पानी की हल्की सी बरसात। धीरे धीरे से तुम्हारी मम्मा आ गई। अरे भैया ना